ओम नमः शिवाय। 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 मूलाधार चक्र में जड़ तत्व में स्थित ब्रह्मा की शक्ति दक्षिणामूर्ति के रूप में तुम्हारी पूजा करता हूँ। हे सद्गुरु श्री परमहंस मेरी रक्षा करो। ओम नमः शिवाय। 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 स्वाधिष्ठान चक्र में जल तत्व में स्थित विष्णु की शक्ति पंचवक्र के रूप में तुम्हारी पूजा करता हूँ। हे सद्गुरु श्री परमहंस मेरी रक्षा करो। ओम नमः शिवाय। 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 मणिपुर चक्र में अग्नि तत्व में स्थित रुद्र की शक्ति शिव के रूप में तुम्हारी पूजा करता हूँ। हे सद्गुरु श्री परमहंस मेरी रक्षा करो। ओम नमः शिवाय। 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 ओम नमः शिवाय।